आसपास क्या हो रहा है और कहानी पता करें। रेड लाइट पर मैंने देखा कि कार में बैठे कुछ किशोर एक बूढ़े विकलांग व्यक्ति को परेशान कर रहे थे जो बीच में फूल बेच रहा था। यह व्यक्ति स्पष्ट रूप से बस अपना गुजारा चलाने की कोशिश कर रहा था। वो शारीरिक रूप से विकलांग हो सकता है लेकिन विनम्र लग रहा था। किशोरों ने खिड़की नीचे की और उसकी विकलांगता का मजाक उड़ाने लगे, गालियां देने लगे और हंसने लगे। फिर उनमें से एक बाहर निकला, उसे धक्का दिया और उसके सारे गुलदस्ते छीन लिए, उन पर कदम रखा और उसका वीडियो बनाया। वो व्यक्ति लगभग रो रहा था, उनसे स्पेनिश में रुकने की भीख मांग रहा था। वे बस और जोर से हंसे। जब लाइट हरी हुई तो वे वापस कार में कूद गए और भाग गए। उन्हें नहीं पता था कि एक पुलिस क्रूजर कोने के पास ही खड़ी थी। अधिकारी ने ये सब देखा, उन्हें मौके पर रोका, चारों को बाहर निकाला और वापस उस व्यक्ति के पास ले गए। फिर पुलिस वाले ने उन्हें हर एक पैदल उठाने के लिए मजबूर किया। वे रो रहे थे, विनती कर रहे थे। ये तो बस एक मजाक था और कोई चिल्ला रहा था। उनके पिता एक पुलिस वाले हैं और वे उन्हें गिरफ्तार नहीं कर सकते। सोचा कि अब बात यही खत्म हो गई, लेकिन नहीं, और भी यूनिटें आ गई। उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और उस गंदी मस्टैंग को टो कर लिया गया।